हेलो स्टूडेंट, आज आप पढ़ेंगे साउंड ऑफ ई। लास्ट क्लास में आप लोगों ने पढ़ा था साउंड ऑफ ए, तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। और आज पढ़ेंगे आप लोग साउंड ऑफ ई। साउंड ऑफ ई, ठीक है। तो साउंड ऑफ ई में क्या क्या होता है देखते हैं। पहले ईडी है ना, जैसे कि डी बैग, RED रेड, TED टेड, JED जेड और MED मैड। इनको इस तरीके से पढ़ते हैं। और मान लो अगर ई के साथ एन आ जाता है, के साथ एन आता है, जैसे कि MEN मैन, HEN हैन, TEN टैन, FEN फैन। और जैसे मान लो अब ई के बाद अगर जी आ जाता है ना, ई के साथ जी, तो पहले नंबर पर EGG आपको नॉर्मल सा पता ही है ना, एग, जैसे तो सब पढ़ते हैं एग, पैग, टैग, MEG मैग। और ई के बाद अगर आपको मान लो कोई दूसरे शब्द आ जाते हैं तो आप उनको भी कैसे पढ़ेंगे, जैसे है ना, तो जैसे टी आ जाता है, ई के बाद टी आ जाता है ना, जेट, पैट, MET मैट, SET सेट, BET बैट। तो आप देख सकते हैं है ना। तो इस तरीके से आपको डिफर मतलब कॉन्सोनेंट ऐड होने के बाद जो है उनकी साउंड तो एक जैसी ही होती है ई की साउंड में। अब ई के साथ डबल एल आ जाएगा है ना, सेल, पेल, टेल, शील्ड, सेल, यहाँ पे शेल, सेल है ना। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोग जल्दी से कॉपी ले लीजिए, पेन ले लीजिए और इसको जल्दी से नोट कर लीजिए। और आप लोगों को अच्छी लगी हुई वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे लोगों को और पहुँचे और छोटे बच्चे जो है उसको आसानी से पढ़ सकें, सीख सकें। अगर आप लोग मैथ भी सीखना चाहते हैं तो आप अपने कमेंट कर सकते हैं, 9th 10th 8th 7th आपको उनकी वीडियो मिल जाएगी और काफ़ी अच्छे से मिलेगी आपको और अच्छे से आपको उसमें सिखाया जाएगा। मैथ की वीडियो भी आपके सामने जल्दी आने शुरू हो जाएंगी। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।